अस्सलाम वालेकुम। ये ज़राई जनास ये खुशक ड्राई फ्रूट के तमाम वैरायटी पड़ी हुई है। ये अखरोट चाइना अखरोट है। ये चाइना का क्या कहते हैं 1000 रुपये किलो अखरोट है। इसी में जो रशियन है ना वो रशियन 1600 रुपये किलो है। ठीक है। ये मीठा अखरोट होता है। इसके अलावा ये छुआरा है, खुशक छुआरा है, ये स्पेशल छुआरा है, ये 800 रुपये किलो है। 800 रुपये पर के जी। इसके साथ ये भी खुशक छुआरा है। ये वाला जो है ना ये 400 रुपये पर के जी। 400 रुपये पर के जी। ये नरम छुआरा है। ये किस्म यही होती है, इसको थोड़ा स्टीम किया जाता है पानी के साथ। ठीक है। ये भी 400 रुपये किलो है। ये 400 रुपये पर, हाँ जी 400 रुपये पर के जी है। ठीक है। उसके बाद ये देसी सुंदरखानी है, बड़ी सुंदरखानी। हाँ जी। इसका रेट 2000 रुपये किलो है। ये 2000 रुपये किलो है। इसके साथ ये छोटी सुंदरखानी है, ये वाली ये 800 रुपये किलो है। ये ईरानी मेवा है। ईरानी मेवा जो है ना ये 800 रुपये पर के जी है। 800 रुपये पर के जी। ये अखरोट मगज़ है। अखरोट मगज़ 2000 रुपये किलो है। ये 2000 रुपये किलो है। ये किश्ता खुरमानी है, ये 1200 रुपये किलो है। ये 1200 रुपये पर के जी। इसमें जो दर्जा अव्वल है अच्छी क्वालिटी की वो 1600 रुपये किलो है। ठीक है। इसके बाद ये मिक्स मेवा है। मिक्स मेवा जो है ना ये 2400 रुपये किलो है। 2400 रुपये पर के जी। इसमें क्या क्या डाला हुआ है वो जरा? इसमें जी अखरोट मगज़ है, पिस्ता मगज़ है, काजू है। उसके बाद क्या कहते हैं सोगी जो है इसे 1600 रुपये किलो वाली सोगी डाली हुई है। ठीक है। इसके साथ जो है ना ये क्या कहते हैं पिस्ता मगज़ है। पिस्ता मगज़ के अलावा अखरोट मगज़, ये सारी क्वालिटी एक वन है, बिल्कुल VIP क्वालिटी है ये। हाँ जी। ये सादा काजू है। हाँ ये गाजर के हलवे के लिए और जो दूसरी चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। इसका 2700 रुपये रेट है। 2700 रुपये किलो। ये ईरानी चने हैं, ईरानी स्वीट चने हैं। ये वाले जो है ना ये 800 रुपये किलो है। 800 रुपये। ये नर छुआरा है। नर छुआरा जो है ना ये खाने के लिए बहुत ये अच्छी चीज़ है, ताकत के लिए अच्छी चीज़ है। ये 1600 रुपये किलो है। 1600। हाँ जी। ये पिस्ता जो है ये 3200 रुपये किलो है। इसमें जो इससे ऊपर वाला है वो 3400 रुपये किलो है। ठीक है। इसके अलावा एक ये 3000 रुपये किलो वाला पिस्ता भी है। ये 3000 रुपये किलो है। ये 3000 रुपये पर के जी। ये खुरमानी जो है ये 1400 रुपये किलो है। हाँ जी। ये वाली 2000 रुपये किलो खुरमानी है। ये 2000 रुपये किलो है, स्पेशल क्वालिटी की। ठीक है। जिसमें रेगुलर जो पड़ी हुई है वो हम 1000 रुपये किलो देंगे। ये 1000 रुपये किलो है। इसके बाद ये पिस्ता मगज़ है। पिस्ता मगज़ जो है ना 6000 रुपये किलो है। 6000 रुपये। हाँ जी। और ये जो है अब्दुलवादी की गिरी है। हाँ जी। ये 4000 रुपये किलो है। ये 4000 रुपये पर के जी। 4000 रुपये पर के जी है। ये प्योर अब्दुलवादी है, इसमें मिक्स नहीं हुई हुई। ठीक है। जो मिक्स वाली आती है ना वो ज़रा क्वालिटी में हल्की होती है। ठीक है। इसके बाद ये काजू फ्राइड है। हाँ, काजू फ्राइड जो है ना ये क्या कहते हैं 2800 रुपये किलो है। 2800 रुपये पर के जी। पर के जी। इससे जो ऊपर वाला मोटा वाला काजू है हाँ जी 4000 रुपये किलो। ये 4000 रुपये पर के जी है। ये पिस्ता 3400 रुपये किलो है। 3400 रुपये पर के जी। ये अब्दुलवादी बादाम है। हाँ जी। ये अब्दुलवादी बादाम जो है ना ये 1500 रुपये किलो है। 1500 रुपये पर के जी। ये खैरादीनी बादाम है, मोटा वाला बड़ा वाला बादाम होता है। हाँ जी। ये वाला जो है ना ये भी 1500 रुपये किलो है। 1500 रुपये। ये अमेरिकन गिरी मोटी वाली है। हाँ जी। ये 2300 रुपये रेट है इसका 2300 रुपये पर के जी। 2300 रुपये पर के जी। ठीक है। इसमें ये वाली जो है ना ये 2200 रुपये पर के जी है। ये 2200 रुपये पर के जी। हाँ जी। उसके बाद फिर ये बाहर ईरानी बादाम लगा हुआ है, मूंगफली बादाम, ये 1400 रुपये किलो है। ये 1400 रुपये पर के जी। हाँ जी। हाँ जी। ये वाला मोटा बादाम है, ये 1200 रुपये किलो है। 1200 रुपये। वो वाला 1000 रुपये किलो है। ठीक है। और ये भी 1000 रुपये किलो है। ये भी 1000। ये देसी अखरोट है। हाँ। ये 800 रुपये किलो है। 800 रुपये। वो वाला काठा बादाम है उसको देसी बादाम कहते हैं। हाँ। वो 600 रुपये किलो है। ठीक है। इसके साथ का जो 600 वाले के साथ हाँ जी भाई जी ये देसी बादाम है, गुलबंदी देसी बादाम। ठीक है। ये कहते हैं 400 रुपये किलो है। ये 400 रुपये पर, ये 400 रुपये पर के जी है। ठीक है। उसके अलावा जो छुआरा भी है वो लास्ट क्वालिटी का छुआरा लास्ट क्वालिटी का है। ये 300 रुपये पर के जी। 300 रुपये पर के जी है। ये फ्रेश छुआरा है, ये नरम छुआरा है। ठीक है। हाँ जी। इसके अलावा ये खोपरा है। खोपरा 700 रुपये किलो है। 700 रुपये पर के 700 रुपये पर के जी है। ये मखाने हैं, ये 200 रुपये पर के जी है। 200 रुपये पर के जी। ये देसी घी की रेवड़ी है। ये 500 रुपये पर के जी है। 500 रुपये पर के जी। ये जो है ना ये मखाने हैं 200 रुपये पर के जी। 200 रुपये पर के जी। ये चलगोज़ा जो है ये 7000 रुपये किलो है। ये 7000 रुपये पर के जी। एक चलगोज़ा है फ्रेश हमारे पास। हाँ जी। ये वाला ये 6500 रुपये किलो है। 6500। ये भी ताज़ा आया, बिल्कुल गर्म चलगोज़ा है। हाँ जी। हाँ जी। ये अच्छी क्वालिटी वाली चीज़ें, सारी जो चीज़ें हैं ना बिल्कुल क्वालिटी में बेहतरीन है। ठीक है। उसके अलावा जो ये ज़राई अजनास है ना इसके रेट्स जो है ना अप डाउन होते रहते हैं। ठीक है। आगे जैसे जैसे सीज़न ये अप हो रहा है ना, सर्दी बढ़ती जा रही है, पीछे से रेट बढ़ते जा रहे हैं,
कोई चीज़ आज के रेट के मुताबिक कल को 100 रुपये किलो महंगी भी हो जाती है। हाँ जी। उसके लिए ज़रिए जनास के ऊपर ना कंट्रोल नहीं होता रेट का। ठीक है। तो ये जो रेट आपको बता रहे हैं ये अभी मिनिमम इस हफ्ते के रेट है। ठीक है। उसके मुताबिक यानी कि क्वालिटी के हिसाब से भी अल्लाह की मेहरबानी से रेट नहीं है, ये क्वालिटी के ऊपर रेट होते हैं। हर चीज़ में ना अव्वल दोम सोम ऐसी क्वालिटी होती है। ठीक है तो ये इसके हिसाब से ना क्वालिटी के हिसाब से रेट है ये। और इंशाल्लाह ताला चीज़ें जो देंगे आपको म्यारी होंगी। पुराना स्टोर का माल नहीं होता हमारे पास, या पुरानी चीज़ें जो है ना पिछले साल की वो हमारे पास नहीं होती। ठीक है। ये आप 1 kg से लेके तो बेशक 1000 kg तक, और डिलीवरी आप ऑल पाकिस्तान दे रहे हैं? जी डिलीवरी ऑल पाकिस्तान दे रहे हैं। जो चार्जेस हैं वो कस्टमर के ज़िम्मे होते हैं। इंटरनेशनल भी हो जाएगी? इंटरनेशनल भी हो जाती है। हाँ जो जी। भी हमें बाहर के ऑर्डर आते हैं हाँ जी। उसके मुताबिक हम उनको डिलीवर कर देते हैं। ठीक तो है। वो सारा जो डिलीवरी का खर्चा है वो कस्टमर के ज़िम्मे होता है। कस्टमर के ज़िम्मे। हाँ जी। वालेकुम। वालेकुम। ये आपको जो है ना बिद की वैरायटी भी हमारे पास मौजूद होती है। जो सारी यानी कि पैकिंग होती है ना बिद की, मिसाल के तौर पे ये देखें, ये पहले गत्ते की डबिया हाँ है। जी। ये बड़ी खूबसूरत और कस्टमर के लिए ना अच्छी वाली चीज़ें बनी हुई हैं। हाँ जी। इसमें ये गत्ते की डब्बियाँ हैं, ये 15 रुपए की होती है। ठीक ये है। भी 15 रुपए की है, ये भी 15 रुपए की है। हाँ जी। इसके अलावा ये लकड़ी के बॉक्स आजकल चल रहे हैं, क्योंकि लकड़ी के बॉक्स के अंदर जो चीज़ें हैं इसके साथ इसमें ये भी कस्टमर को सहूलत है कि इसके ऊपर लड़की और लड़के का नाम, दूल्हा दुल्हन का नाम होता है। हाँ और जी। बाई डेट भी होती हैं, बाई ये रेगुलर भी हमारे पास मौजूद है। ठीक है। इसमें जो चीज़ें हैं ना हाँ इसमें बादाम, छुआरे, मखाने, बादाम वगैरह डाले जाते हैं। ये चीज़ें कस्टमर के लिए ना जो चॉइस होती है कस्टमर की, वो उसके मुताबिक ये चीज़ें बनाते हैं हम। ठीक है भाई। इसके ऑर्डर के मुताबिक तैयार करते हैं। ठीक है। इसके अलावा भी जो ये टीन के लगे हुए हैं, ये प्लास्टिक बॉक्स लगे हुए हैं, ये सारे लकड़ी के बॉक्स लगे हुए हैं। उधर सामने पे देखें गत्ते की डब्बियाँ हैं। सारी वैरायटी जो है ना ये इसमें सारी वैरायटी जो है ना तकरीबन मौजूद है हमारे पास। इसमें तकरीबन हमारे 100 से ज़्यादा डिज़ाइन है हमारे पास। उसके अलावा 5 रुपये से लेके 100 रुपये तक यानी कि इसके रेट्स हैं। 10, 20, 40, 50 रुपये की भी डब्बियाँ मौजूद हैं। ठीक है। जैसे कस्टमर की यानी कि अपनी खरीद होती है ना उसके मुताबिक ये बनाई जाती है। ठीक है। इंशाल्लाह इसमें सारी वैरायटी मौजूद है। और इसकी जो पैकिंग है उसका भी इंतजाम हमारे पास है। कस्टमर को पैक करके उसकी जो अलग चार्जेस है वो हम ले लेते हैं। ठीक है भाई। बहुत शुक्रिया जी। मैं मोहम्मद सईद, खलीफा ड्राई फ्रूट, मोची गेट। यहाँ पे हमारे पास जो है ना बीज की पैकिंग भी दस्तियाब है। बीज की पैकिंग में हमारे पास जो है ये गत्ते की डब्बियाँ होती हैं। इनमें ये माशाल्लाह ये बड़ी खूबसूरत पैकिंग है। इसके अंदर 8 डिज़ाइन है हमारे पास। ठीक है। इसके अंदर भी ये भी हमारे पास डिज़ाइन मौजूद है। हाँ जी। इसके अलावा ये गत्ते की डब्बियाँ हैं। ठीक है। इसके मुख्तलिफ रेट्स हैं, 15 रुपये, 10 रुपये, 12 रुपये। इसके अलावा ये हमारे पास लकड़ी की डब्बियाँ आजकल चल रही है। हाँ जी। इसके अंदर कस्टमर को ना ये हम चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। इसके अंदर जो चीज़ें डाल रहे हैं ना हाँ जी। ये छुआरे, मखाने, बादाम, टॉफ़ीज़ और स्वीट बॉल मखाने हाँ हैं। जी। और ये शाही मेवा भी होता है इसके साथ। ठीक है। जो कस्टमर की अपनी चॉइस होती है और जो अपने मुताबिक बनाना चाहते हैं उसके मुताबिक भी हम बिल्कुल तैयार करके देते हैं। ये पैकिंग का इंतजाम भी मौजूद है हमारे पास, उसके चार्जेस अलग लिए जाते हैं। ठीक है। इंशाल्लाह ताला क्वालिटी के हिसाब से ना बेहतरीन चीज़ें हैं। इसके अलावा ये टीन की डब्बियाँ भी हैं, ये डब्बियाँ हैं। उसके बाद प्लास्टिक बॉक्स है हमारे पास, ये वुड बॉक्स है। वुड बॉक्स में ये सहूलत है, इसमें ये आपको दिखा रहा था कि इसमें हम ये शादी में दूल्हा दुल्हन के नाम भी लिखे जाते हैं और इसमें डेट शादी मुबारक डेट डेट्स वगैरह भी लिखी जाती हैं। ठीक है। ये इसके ये अपने जो हिसाब से अपने वक्त के हिसाब से इनको जो लिखवाना चाहते हैं ना वो हम इनको लिख के दे देते हैं। ठीक है। अपना मोबाइल नंबर बता दीजिएगा भाई। 03028455 299। एड्रेस दोबारा बता दीजिए। खलीफा ड्राई फ्रूट, मोची गेट, लाहौर।